কি কি মাল কোথায় লাগানো আছে এবং কি কি অ্যাম্প ইউজ হচ্ছে, চলুন দেখা যাক। हमसे टकराए वो दीवार निकली। Base test complete. Preparing and initiating triangle test. Test. अरे ऐसा हटा रहे सावन की घड़ा चल अपना चला चल अपना चला चल ले। कैलाश के निवासी, कैलाश के निवासी। Now close your eyes and feel the sound change.
আমরা এখন শুনলাম BI-6 সাউন্ড চেক। শোনার পর কি বলবো, সত্যি অসাধারণ। সামনে বক্সের সামনে তো থাকা যাচ্ছে না। আশা করি দেখলেন, তো চেষ্টা করব তাদের কারো একজনের সাথে কথা বলার। চলুন একটু চেষ্টা করি কথা বলার, কী কী মাল কোথায় লাগানো আছে এবং কী অ্যাম্প ইউজ হচ্ছে। চলুন দেখা যাক। আমাদের সাথে আছে এখন BI-6 থেকে একজন। चलून ये दादा साथे কথা বলি একটু। सर जी आपका साउंड टेस्टिंग सुना बहुत ही जबरदस्त है जी। तो आपसे मेरा ये सवाल है कि इसमें क्या डाला है ऐसा कि ऐसा साउंड है? देखिए सर, इसके अंदर 10 इंच का स्पीकर डला हुआ है 400 वाट का। 2 स्पीकर पर कैबिनेट के अंदर है, 6 नियोन एचएफ है, 4 फेराइड एचएफ है, ठीक है। और बेस के अंदर 22 वाट के हमारे स्पीकर है। इसके अंदर फोल्डर वॉइस कोयल है और 18 इंचेस का साइज है। अच्छा, और एम्प क्या क्या यूज कर रहे हैं आप? एम्प अपने पास सर 2 तो 4 चैनल है। आइए मैं आपको बता देता हूँ एमपी। एम्प के अंदर देखो सर 2 डीएसपी एम्प है। ये हमारा ड्राइवर एक है बी का, और 2 हमने जो है 4 चैनल के एम्प ले रखे हैं, ठीक है। और 2 हमारे 12,500 लगे हुए हैं, ठीक है। और उसके बाद में मिक्सर भी हमारा जो है कुत्ती कंपनी का है, BI-Acoustic का, यानी पूरा सिस्टम फुल्ली 99% BI-Acoustic का यूज़ करा है। ये मिक्सर हो गया, ये हमारा ड्राइवर एक है, और ये 4 चैनल का पावर एम है जिसका हमने लाइनरी दे रखी है, और ये बेस का पावर एम है जिससे बेस चल रहे हैं, ठीक है। तो सर जी आपका ये सेटअप अगर कोई परचेज करना चाहता है जी तो कैसे परचेज करेगा? सर, परचेज करने के लिए कंपनी के हेल्पलाइन नंबर पे आप कॉल कर लीजिएगा, वहाँ से ये सब सामान मिल जाएगा आपको, और नज़दीकी डीलर से आपका कॉन्टेक्ट करवा देंगे हम। कोलकाता में आपका नजदीकी डीलर कहाँ पे मिलेगा? जी, अभी हाल फिलहाल में हमारा कोलकाता में कोई डीलर नहीं है। कोलकाता में अगर कोई डीजे वाला या लाइव शो करने वाला, लाइव प्रोग्राम वाला कोई भी हमें संपर्क करना चाहे तो हेल्पलाइन वाले नंबर पे हमें संपर्क कर सकते हो आप। आपका ये सेटअप का अनुमानित प्राइस कितना पड़ेगा? सर, इसके 12 लाख रुपए, फुल्ली सेटअप, वायरिंग, केबल, सब टोटल आइटम इसके अंदर इंक्लूडेड है। अच्छा, सर आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। और ठीक है। आपसे अगर कोई कांटेक्ट करना चाहता है तो आपका कांटेक्ट नंबर थोड़ा सा बता दीजिए। जी सर, ठीक है, मैं कॉन्टेक्ट नंबर आपको देता हूँ, आप नीचे मेंशन कर देना, अच्छा सर, उस चीज़ को आप लगा लेना, ठीक है। ठीक है सर, ठीक है, थैंक यू। थैंक यू।